हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल लाइफलाइन। ये वीडियो होने वाली है सैमसंग गुरु फ़ोन पे, जिसमें बार बार कुछ देर बाद हमें एक बीप साउंड सुनने को मिलती है, उसे रोकने के लिए। तो सबसे पहले आप फ़ोन को ऐसे ऑन करेंगे, मेन्यू में जाना है, क्लिक करके एप्लीकेशन फोल्डर पे जाएंगे। उसके बाद सिम का जो आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है, किसी कोई भी सिम प्रोवाइडर है उस पर जाएंगे। मेरा एयरटेल है तो यहाँ पे मैं एयरटेल नाउ पे क्लिक करूँगी और उसके बाद मुझे जब वो शो करेगा स्टार्ट या स्टॉप करनी है सर्विस, तो मुझे ओके करके उसको स्टॉप पे क्लिक करना है। फिर वो दिखाएगा एयरटेल नाउ है स्टॉप द सर्विस। दैट मीन्स आपकी जो वो बीप साउंड है इसके बाद से नहीं आएगी। अगर कोई और सर्विस प्रोवाइडर है तो उसमें, जैसे वोडाफोन है, तो उसमें फ्लैश करके आपको ऑप्शन मिलेगा, उसमें ही आपको वो टर्न ऑफ करना है। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।